Hello English learners, thank you for clicking this video. This is Vidushi from Ocean English Academy aur aaj ki video mein hum seekhenge 30 bahut hi interesting English sentences jo aap easily apni everyday conversation mein use kar sakte hain. Agar sentences learn karte karte aap apni voice pitch par kaam karna chahte hain to in sentences ko sunne ke baad imitate kare. Imitate karne se aapka confidence boost up hoga. Jab aap next time in sentences ko bolenge to you will feel more confident and secondly aap isko more natural tarike se bolna seekh payenge. To chaliye shuru karte hain. Alright, so the first sentence is kya aapko der lag jayegi? Will it take you long? Aur isko bolne ka sahi tarika hai. Will it take you long? It should sound like a question. Agar aap isko question ki tarah nahi bolenge, to wo question nahi lagega, right? To intonation ka thoda special dhyan de. Will it take you long? Very good. Aapko kitni der lagegi? How long will it take you? Say it after me. How long will it take you? How long means kitni der? And will it take you? Kyunki hum future ke liye baat kar rahe hain, to humne will helping verb use kara hai. Very good. Second sentence, main tumse lunch ke baad milunga. Aur English hai, I will see you post lunch. Bolne ka sahi tarika hai ki aap I aur will ko clip karke saath mein bole. I'll. Say it again. I'll see you post lunch. Say it again. I'll see you post lunch. Very good. Third sentence, मैं अपनी कही हुई बात को वापस लेता हूँ. खैर हिंदी लैंग्वेज में इस तरह नहीं बोला जाता पर इंग्लिश लैंग्वेज में इसके लिए बहुत ही प्यारा सेंटेंस है और सेंटेंस है I take my words back. I take my words back. Say it again. I take my words back. मतलब जो भी मैंने बोला है मैं उस बात को वापस ले रहा हूँ. तो अगर मैंने आपको कोई गलत इन्फॉर्मेशन शेयर करी है तो आई कैन जस्ट से आई एम सॉरी आई टेक माय वर्ड्स बैक या मेरी किसी बात ने आपको ऑफेंड कर दिया है देन आल्सो आई कैन से आई एम सॉरी आई टेक माय वर्ड्स बैक. वेरी गुड. फोर्थ सेंटेंस, ये प्लग लगा दो. प्लग लगा दो या फिर ये प्लग निकाल दो और इंग्लिश होनी चाहिए प्लीज रिमूव द कॉर्ड. रिमूव द कॉर्ड. से इट आफ्टर मी. प्लीज रिमूव द कॉर्ड. और अगर आपको लगाना है तो आप कह सकते हैं प्लीज प्लग इन द कॉर्ड. प्लीज प्लग इन द कॉर्ड. प्लीज कॉपी माई इंटोनेशन. से इट अगेन. प्लीज प्लग इन द कॉर्ड. वेरी गुड. फिफ्थ सेंटेंस, मैंने हिम्मत जुटाई और उससे बात करी. तो हिम्मत जुटाने के लिए इंग्लिश है आई गैदर द करेज. करेज मतलब हिम्मत और गैदर करना मतलब इकट्ठा करना. आई गैदर द करेज एंड टॉक्ड टू हिम. I gathered the courage and talked to him. बोलने का सही तरीका I gathered the courage and talked to him. I gathered the courage and talked to him. Great. Sixth sentence, तुम्हारा पेन गिर गया है. तो अगर किसी की कोई भी चीज गिर गई है तो आप उनको कह सकते हैं You dropped your pen or you dropped your wallet. You dropped your hanky. बोलने का सही तरीका You dropped your hanky. You dropped your pen. You dropped your book. Next sentence, मुझे भीड़ में उसकी हल्की सी झलक दिखी. तो झलक दिखने को आप कह सकते हैं catch a glimpse. Catch a glimpse. और क्योंकि हमारा sentence past time में है तो मैं यहाँ पर second form of verb use करूँगी. I caught a glimpse of him in the crowd. I caught a glimpse of him in the crowd. बोलने का तरीका I caught a glimpse of him in the crowd. Yeah, I think yesterday I caught a glimpse of him in the crowd. I caught a glimpse. I caught a glimpse. I caught a glimpse of him in the crowd. Very good. Next sentence, ये उल्टा पड़ा था. तो उल्टा पड़ा होने की इंग्लिश है upside down. तो sentence formation होगी it was lying upside down. बोलने का तरीका it was lying upside down. My laptop was lying upside down when I entered the house this morning. जब मैं आज सुबह आया, my laptop was lying upside down. Very good. और ये expression आप life के लिए भी use कर सकते हैं. Like कोई कह सकता है कि शादी के बाद मेरी life बिल्कुल ही change हो गई. So my life turned upside down after getting married. बोलने का तरीका my life turned upside down after getting married.
तो जब भी आप इंग्लिश बोल रहे हैं मेक श्योर कि उसमें इमोशंस भी कन्वे हो रहे हैं, अदरवाइज आपकी इंग्लिश बिल्कुल लाइफलेस लगेगी. नेक्स्ट सेंटेंस, तुम अपनी जिम्मेदारियों से नहीं भाग सकते हो. और इंग्लिश है, यू कैन नॉट एस्केप फ्रॉम योर रिस्पॉन्सिबिलिटीज. यू कैन नॉट एस्केप फ्रॉम योर रिस्पॉन्सिबिलिटीज. बोलने का तरीका, यू कैन नॉट एस्केप फ्रॉम योर रिस्पॉन्सिबिलिटीज. You cannot escape from your responsibilities. Very good. Next sentence, इसकी काफी मान्यता है. तो ये sentence आप temples के लिए use कर सकते हैं, या अगर आपका कोई custom है जिसे आप wholeheartedly follow करते हैं उसके लिए भी आप कह सकते हैं. It has a lot of religious backing. बोलने का तरीका, It has a lot of religious backing. Again, It has a lot of religious backing. Very good. Next sentence, तुमने अपनी टी शर्ट उल्टी पहनी है. और इंग्लिश है, यू आर वेयरिंग योर टी शर्ट इनसाइड आउट. इनसाइड आउट, यू आर वेयरिंग योर टी शर्ट इनसाइड आउट. बोलने का तरीका, यू आर वेयरिंग योर टी शर्ट इनसाइड आउट. यू आर वेयरिंग योर टी शर्ट इनसाइड आउट. नेक्स्ट सेंटेंस, वो बहुत ही डरावना एक्सपीरियंस था. या फिर आप कह सकते हैं, वो बहुत ही डरावना इंसिडेंस था. इंग्लिश है, इट वॉज अ हॉरिफाइंग इंसिडेंस. इट वॉज अ हॉरिफाइंग एक्सपीरियंस. बोलने का तरीका, इट वॉज अ हॉरिफाइंग एक्सपीरियंस. सही तो क्या, इट वॉज अ हॉरिफाइंग एक्सपीरियंस और इट वॉज अ हॉरिफाइंग इंसिडेंस. तो अगर आपने कोई इंसिडेंस बहुत खतरनाक अपनी आंखों से देखा है तो उसको बताने के लिए आप ये सेंटेंस यूज कर सकते हैं. नेक्स्ट सेंटेंस, मैं अब चलूंगा. और स्मार्ट इंग्लिश में आप इसे कह सकते हैं, आई विल पुश ऑफ. आई विल पुश ऑफ. सही इट अगेन, आई विल पुश ऑफ नाउ. नेक्स्ट सेंटेंस, मैं तुम्हें कोर्ट तक लेकर जाऊंगा. और इंग्लिश है, आई विल ड्रैग यू टू द कोर्ट. आई विल ड्रैग यू टू द कोर्ट. आई विल ड्रैग यू टू द कोर्ट. स्पीक इट अगेन, आई विल ड्रैग यू टू द कोर्ट. नेक्स्ट सेंटेंस, मैं तुमसे जल्दी ही मिलूंगा. I will catch up with you soon. बोलने का सही तरीका है, I will catch up with you soon. I will catch up with you soon. मैं तुमसे जल्दी ही catch up करूंगा, मतलब मिलूंगा. Next sentence, मैंने इस बारे में अपने father से बात करी. I talked over it to my father. बोलने का सही तरीका, I talked over it to my father. Talk over मतलब किसी भी topic के ऊपर discussion करना. I talked over it to my mother. नेक्स्ट सेंटेंस, कुल मिलाकर ये एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा. ऑन द होल इट वॉज अ नाइस एक्सपीरियंस. ऑन द होल मतलब कुल मिलाकर, आप बाय एंड लार्ज भी कह सकते हैं. बाय एंड लार्ज इट वॉज अ गुड एक्सपीरियंस. बोलने का सही तरीका, बाय एंड लार्ज इट वॉज अ गुड एक्सपीरियंस. ऑन द होल इट वॉज अ नाइस एक्सपीरियंस. ऑन द होल इट वॉज अ नाइस मूवी. कुल मिलाकर बात ये है कि On the whole, and then you can continue with the sentence. Next sentence, मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं है. और English है, I am at a loss for words. बोलने का सही तरीका, I am at a loss for words. I am at a loss for words. Very good. Next sentence, मुझे परेशान करना बंद करो. English है, Stop bugging me. बोलने का सही तरीका, Stop bugging me. बगिंग मतलब परेशान करने से है. सो स्टॉप बगिंग मी. आप ये भी कह सकते हैं कि ये मक्खी मुझे परेशान कर रही है. दिस फ्लाई इज बगिंग मी. सही तो क्या, दिस फ्लाई इज बगिंग मी. वेरी गुड. नेक्स्ट सेंटेंस, हम पेट्रोल पंप पर रुके. सो पेट्रोल पंप को आप फ्यूल स्टेशन कह सकते हैं. वी स्टॉप्ड एट फ्यूल स्टेशन. बोलने का सही तरीका, वी स्टॉप्ड एट फ्यूल स्टेशन. और इट डिपेंड्स कि आप किस मूड में बोल रहे हैं, तो आप ये भी कह सकते हैं, वी स्टॉप्ड एट फ्यूल स्टेशन. नेक्स्ट सेंटेंस, उसकी तबीयत धीरे धीरे खराब हो रही है. किसी भी चीज का धीरे धीरे खराब होने का मतलब है वो डिटेरियोरेट हो रहा है. तो सेंटेंस फॉर्मेशन है, हिज हेल्थ इज डिटेरियोरेटिंग. हिज हेल्थ इज डिटेरियोरेटिंग. आप ये भी कह सकते हैं, the condition of the quality of air in Gurugram is deteriorating. Next sentence, वो बिल्कुल shock में है. और English है, he is in a complete state of shock.
He is in a complete state of shock. बोलने का तरीका है he is in a. He is in a complete state of shock. He is in a. Say it again. He is in a. He is in a complete state of shock. Next sentence. अब मैं एक पैसा भी नहीं दूंगा. और English है I refuse to give a penny more. I refuse मतलब मना करना. I refuse to give a penny more. बोलने का तरीका है I refuse to give a penny more. I refuse to give a penny more. Very good. Next sentence. ये बिल्कुल जीने मरने वाली situation है. और English है It is a life death situation. Life death situation. बोलने का तरीका है It is a life death situation. या तो करो या मरो. Last sentence. तुम कितने बजे office से free होते हो? What time do you get off work? बोलने का सही तरीका What time do you get off work? What time do you usually get off work? Very good. Alright guys, I hope you have made the note of all the shared sentences. If you haven't, please do that. क्योंकि अगर आप इन sentences को लिखेंगे नहीं, sooner or later आप इन्हें भूल जाएंगे. Okay, so end of the video. All the best. See you in the next lecture soon.